First of all, I'm taking a blank slide here so that I can have the various objects which I can group. Okay, I'm going to insert a picture by using the drawing toolbar insert picture button, or I can have the gallery. गैलरी में से ले सकते हैं या पिक्चर फ्रॉम फाइल ले सकते हैं. I'm taking any one picture. ठीक है, आई कैन रीसाइज इट, प्लेस इट, देन आई कैन हैव वन मे बी कोई शेप ले सकते हैं उसको एज अ बैकग्राउंड पे प्लेस करने के लिए. देन आई वॉन्ट टू ग्रुप इट, सेंड इट टू बैक. अरेंज ऑप्शन इज देयर. अरेंज, ब्रिंग फॉरवर्ड, सेंड बैकवर्ड, सेंड टू बैक. सेंड टू बैक हो गया. ठीक है, आई कैन चेंज इट्स कलर. देयर ऊपर आपके पास फॉर्मेटिंग ऑप्शन आर देयर, यू कैन चेंज इट्स फिल कलर. Like this, or you can have some colors here. Okay. Now I want to group it. First object selected hai. Handles are there. Press the shift key and click on another object. I think it happened with shapes also. By dragging, they are selected. ठीक है, ये select हो गई. Now I can go to the group option. What is the command for grouping? Alt plus Control plus, sorry, Control plus Shift plus G. Menu command. Format menu. Group option. Group. मैम आपने select कैसे किया? Drag करके. Shift से नहीं हो रहा था यहाँ पे. ठीक है, नाउ इट इज ग्रुप. सिंगल ऑब्जेक्ट है. सी, आई एम रीसाइजिंग इट. ठीक है, आई एम मूविंग इट, आई एम रीसाइजिंग इट. दोनों इकट्ठे हो रहे. शिफ्ट के साथ किया कि मैंने सेलेक्ट हो गया. अभी शिफ्ट के साथ अब मैंने इसको दोनों को, तीनों को सेलेक्ट कर लिया. Again, I can go to format menu, group, group. Now, ये तीनों group है. अब देखो, अब तीनों groups हैं. Now, I can ungroup, format menu, group, ungroup. हो गया, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया. ठीक है, again, format menu, group, ungroup. ठीक है, दिस इज ऑन ग्रुप. क्लियर है कमांड्स? टॉपिक क्लियर हो गया? हाँ जी, डिपेंड ऑन योर रिक्वायरमेंट. क्लियर? आप ऐसे सेलेक्ट करके भी मल्टीपल सिलेक्शंस दे सकते हो. ठीक है, नाउ इकट्ठे मूव कर रहे हैं, इकट्ठे रीसाइज हो रहे हैं बाय ड्रैगिंग. क्लिक ऑन साइड. ठीक है, जस्ट मैंने क्या किया, ड्रैग करके तीनों को सेलेक्ट कर लिया. नाउ इट ऑटोमेटिकली क्रिएट्स द स्कोप टेम्परेरली. ठीक है, अगर मैं टी सेलेक्ट कर दूंगी तो ये अनग्रुप हो गए. ओके, क्लियर है यहां तक? ओके, नेक्स्ट टॉपिक वॉज एनिमेशंस एंड ट्रांजिशन. Anybody who can tell me what is animation? What is the difference between animation and transition? Raise your hands. Animation. Okay, Kavanu. Animation translates out of the place that we can be inside in the art presentation. We art presentation would in passive. Meaning.
मैम एनिमेशन का जो स्पेशल इफेक्ट्स आए टू एन ऑब्जेक्ट और पिक्चर effects, moving effects or visual effects which are given to the objects on the slide, but transitions are given to the whole slide कि how slide will enter during the slideshow, ठीक है, और how one slide changes to another, okay, how to give animations by using the which menu, slideshow menu, custom animation option, underline the command. Slideshow menu, custom animation. Now here it is, a custom animation task pane is there. Custom animation task pane is there. Click on add button. It will give you the effects. Similar effects are there like entrance, emphasis, exit, motion path. जैसे हमारे पास पावर पॉइंट में होते हैं, ठीक है, एंट्रेंस, एम्फेसिस, एग्जिट, मोशन पाथ. एंट्रेंस मींस द इफेक्ट्स व्हिच विल बी अप्लाइड टू द ऑब्जेक्ट, कि हाउ द ऑब्जेक्ट विल एंटर ऑन अ स्लाइड, ठीक है, कैसे ऑब्जेक्ट स्लाइड के ऊपर विजिबल होगा, आएगा. एम्फेसिस मींस लक्ष्य. Emphasis means four types of animations are there. Entrance, emphasis, exit, motion path. Entrance means how the object will enter on the slide during slideshow. Emphasis means. Ma'am, वो बीच में कैसे present करेगा? I'm asking a question, na? Three times I had already asked. How many types of animations are there? Four types. Name them. Exit and motion path. Okay. Entrance means how the object will enter on a slide during slideshow. Emphasis means how it will be highlighted. Okay. Agar kisi object already on the slide. अगर आपने एंट्रेंस इफेक्ट नहीं दिया, एम्फेसिस दिया, तो दैट मींस ऑब्जेक्ट विल ऑल, जब स्लाइड आएगी ऑब्जेक्ट विल बी देयर, एम्फेसिस इफेक्ट विल बी अप्लाइड टू हाईलाइट दैट ऑब्जेक्ट, ठीक है. एग्जिट मींस हाउ द ऑब्जेक्ट विल गो आउट फ्रॉम द स्लाइड ड्यूरिंग स्लाइड शो, व्हेन वी आर हैविंग मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स और मल्टीपल टेक्स्ट बॉक्सेस आर देयर, ठीक है. यू कैन make the entry of one text box, explain it, point box explain kar diya, then I can make it exit and make the entry of another, theek hai, so I can give it, but normally agar aap order zarur check karna, aapki problem sirf ye hogi ki aapko order upar niche agar ho gaya to object kisi ka aa raha hai kabhi ja raha hai, jaane wala exit wala pehle de diya, entrance wala baad mein diya, to order aapka galat ho jayega, theek hai. Then motion path means we define a path on the slide on which the object will move. Okay, we define a path on the slide on which the object will move. Okay. First of all, entrance. Choose any effect. It will give you the preview. Flying. Flow. Peek in. Random bars, you can have any kind of effect that you want to apply. ठीक है, कोई भी जो आपको ठीक लगे आप यूज कर सकते हैं. Then you can automatic preview. नीचे देखो टिक हुआ है, only that's why it is giving me the preview. अगर मैं इसको deselect कर दूंगी तो मुझे इन effects का कोई preview नजर नहीं आएगा. Yes. Emphasis means object will stay on the slide and I want to highlight it in some way by bouncing, ठीक है, और you can have any other effect, bounce करना है, glow करना है, या आपको वो teeter करना है, तो these kind of effects can be applied. Click on OK. Now in the list you can see bitmap 1 first आ गया, यानी this is the order also. I can click here. Now I can add the effect. Suppose I am giving it flash.
और डायमंड डायगोनल स्क्वायर, देन आई कैन क्लिक ऑन ओके. नीचे आपके पास स्पीड आ रही है, वेरी फास्ट, वेरी स्लो, स्लो, मीडियम और फास्ट. ठीक है, मीडियम, ओके. देन आई कैन क्लिक ऑन थर्ड वन, आई कैन गिव इट इफेक्ट, सेकंड, ओके. नाउ देयर आर मोर ऑप्शंस. पीक इन, जैसे सपोज मैंने शेप वन को पीक इन दिया था, वेरी फास्ट स्पीड आ गई. यहाँ पे देखो फ्रॉम बॉटम, पीक इन नीचे से हो रहा था. आई वॉन्ट इट फ्रॉम टॉप और फ्रॉम राइट और फ्रॉम लेफ्ट. आई वॉन्ट इट फ्रॉम टॉप. ठीक है, नेक्स्ट ऑन स्टार्ट. पीक इन कब करे, ऑब्जेक्ट कब आए, ऑन क्लिक, विद प्रीवियस और आफ्टर प्रीवियस, इसका क्या मतलब है? ऑन क्लिक मीन्स मैंने इसको भी सपोज प्ले किया ऑल द ऑब्जेक्ट. ठीक है, ये एक एक करके प्ले हो गया. एक एक ऑब्जेक्ट का हम देख रहे हैं, स्लाइड शो देख सकते हैं. वन टू थ्री, क्लिक होने पे आया. विद प्रीवियस मीन्स समटाइम्स ये होता है कि मैंने हेडिंग दिया, साथ में मेरे पास एक उसके रिलेटेड पिक्चर है. आई वॉन्ट कि बोथ द थिंग्स शुड अपियर साइमल्टेनियसली, नॉट वन आफ्टर अनदर. क्लिक पे नहीं हो, या आई वॉन्ट कि मेरा टेक्स्ट आए उसके बाद अपने आप पिक्चर आए, मुझे क्लिक नहीं करना पड़ेगा, तो वो आफ्टर प्रीवियस. दोनों अगर साइमल्टेनियसली चाहिए तो विद प्रीवियस. सपोज मैंने अभी शेप टू पे क्लिक किया और शेप वन पे, सॉरी करते हैं, शेप वन पे आई सेड विद प्रीवियस. तो अब अगर मैं स्लाइड शो करूंगी, वन एक क्लिक किया, सेकेंड क्लिक किया, तो दोनों ऑब्जेक्ट साइमल्टेनियसली आ रहे. दिस इज विद प्रीवियस. एंड सपोज शेप टू को मैंने ऑर्डर दे दिया आफ्टर प्रीवियस, यानी बिटमैप वन होने के बाद अपने आप शेप टू आएगी, अपियर होने के बाद क्लिक नहीं करना पड़ेगा. स्लाइड शो, फर्स्ट ऑन क्लिक है, ये खत्म हो गया विद प्रीवियस, सॉरी आफ्टर प्रीवियस दिया था उसको, और थर्ड को दिया था विद प्रीवियस. तो जब सेकंड वाली आएगी तो थर्ड ऑटोमेटिकली आएगी. ठीक है, हाँ जी रेजा, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन विद प्रीवियस एंड आफ्टर प्रीवियस? बेटा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन विद प्रीवियस एंड आफ्टर प्रीवियस? Yes, Pranshi. What is the difference between with previous and after previous? All these are the events for starting an object, for starting the animation of an object. Kitne events hai hamare paas? Events. Three. Kaun kaun se? On click, with previous, after previous. With previous means. Yes, Dhiren. Ma'am, agar first object ko bhi bina click ke ek on karna, to fir wo kaise karenge? After previous. That means when the transition. Lekin uske piche to koi hai hi nahi. Slide entry hai. Entrance of slide hai. ठीक है, स्लाइड को अगर कोई ट्रांजिशन दी है तो दैट मींस स्लाइड की ट्रांजिशन के बाद वो ऑटोमेटिकली अपीयर होगा. मैंने अभी आफ्टर प्रीवियस कर दिया. स्लाइड शो, अभी करा मैंने क्लिक, पावर पॉइंट में हो जाता. दिस इज एनिमेशन. ठीक है, एम्फेसिस, सपोज आपने एंट्रेंस के बाद उसको एम्फेसिस भी करना है, एड करना है. नाउ यू आर गोइंग टू एड एन इफेक्ट, आप उसको इफेक्ट को एड कर रहे हो, तो क्लिक ऑन एड अगेन, चूज द एम्फेसिस इफेक्ट. दिस इज द टीजर इफेक्ट, दिस इज योर फ्लिकर इफेक्ट, डार्कन, कंट्रास्टिंग कलर्स. ठीक है, यू कैन हैव एनी इफेक्ट, फ्लैश बल्ब, ओके, यू कैन हैव एनी काइंड ऑफ इफेक्ट. स्पिन करना है, यू कैन क्लिक ऑन ओके. नाउ दिस इज अगेन ऑन क्लिक, आई एम सेइंग आफ्टर प्रीवियस, यानी शेप वन का पहले एंट्रेंस हो गया, उसके बाद
एम्फेसिस होगा. ठीक है, एंट्रेंस के बाद ऑर्डर हमेशा ध्यान रखना है. हाँ, मैंने अभी क्या किया, दो एक ही शेप को दो चीजें अप्लाई करी ना बाय क्लिकिंग ऑन ऐड बटन. अगर आपका कोई एनिमेशन ज्यादा लग गया, मुझे नहीं चाहिए, या मैंने प्रीव्यू देखा मुझे टोटल होल में नहीं चाहिए, ज्यादा लग रहा है, यू कैन सेलेक्ट इट, यू कैन क्लिक ऑन रिमूव, दैट पर्टिकुलर इफेक्ट विल बी रिमूव्ड एज मेनी एज यू वॉन्ट. ठीक है, एज मेनी एज यू वॉन्ट यू कैन अप्लाई, यू कैन चेंज द ऑर्डर ऑल्सो. ठीक है, अभी देखो हमारी स्पीड आ रही थी, स्पिन करने की स्पीड फास्ट स्लो मीडियम हो सकती है. स्पिन आपका आ रहा है 360, फुल स्पिन, हाफ स्पिन, क्वार्टर स्पिन, टू स्पिन्स. ठीक है, ईच इफेक्ट विल हैव ऑप्शंस रिलेटेड टू दैट इफेक्ट. हर एक ही सेम नहीं होंगी ऑप्शंस, जैसा इफेक्ट है उसके रिलेटेड आपकी फर्दर ऑप्शंस आएंगे. क्लियर? ओके, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, काउंटर क्लॉकवाइज, दोनों ऑप्शंस हैं आपके पास. ओके, सिमिल, हाँ जी, मेनी इफेक्ट्स आर मिसलेनियस इफेक्ट्स है ऑडियो, वो बाकी ऑब्जेक्ट्स के लिए. ओके, नाउ यू कैन रीऑर्डर द ऑब्जेक्ट, रीऑर्डर द एनिमेशन. आई वांट कि बिटमैप वाला जो पहले आ रहा है इसको नीचे लेके जाना है, इसको लास्ट में लेके आना है. तो आई कैन मूव इट डाउन, हियर चेंज ऑर्डर ऑफ बटन्स आर देयर, अप एरो एंड डाउन एरो, आई कैन मूव इट डाउन. ठीक है, अब स्लाइड शो करेंगे. अभी मैंने वैसे क्लिक नहीं किया था, उसका आफ्टर प्रीवियस था ना, वो अपने आप आफ्टर प्रीवियस चला, अब क्लिक करना पड़ेगा. ठीक है, क्लियर? ये अभी है ही क्लिक पे, उसका आफ्टर प्रीवियस हुआ ही नहीं. अभी मैंने कोई क्लिक नहीं किया. ठीक है, स्लाइड आई, आफ्टर प्रीवियस था फर्स्ट का, वो स्लाइड एंट्रेंस के बाद आफ्टर प्रीवियस अपने आप एग्जीक्यूट हुआ, देन उसका वो एम्फेसिस इफेक्ट आया, देन उसका नेक्स्ट ऑब्जेक्ट आ गया. क्लियर है यहाँ तक एनिमेशन? ओके, देन सिमिलरली यू कैन हैव द ट्रांजिशन. अब यहाँ पे सॉरी, एक चेंज बटन रह गया हमारा, चेंज बटन. कि अगर हम ऐड करते हैं तो सेम ऑब्जेक्ट को न्यू एनिमेशन ऐड हो जाती है, मल्टीपल एनिमेशंस हो रही है, बट मुझे इसी का चेंज करना है. इसका जो एनिमेशन आ रहा है, मैंने इसको प्ले किया, ये ऐसे आ रहा है, मुझे ये इफेक्ट नहीं चाहिए, मुझे इसी का इफेक्ट चेंज करना है, ऐड नहीं करना. आई कैन क्लिक ऑन चेंज, आई कैन चूज एनी अदर. ठीक है, नाउ क्लिक ऑन ओके. ऑर्डर भी सेम है, बाकी की ऑप्शंस भी सेम है, आफ्टर प्रीवियस भी सेम है, फास्ट स्पीड भी फास्ट है जो पहले थी, देन इसका क्या हो गया, इफेक्ट चेंज हो गया. क्लियर? ऐड मींस टू ऐड द इफेक्ट, न्यू ऐड करना है एक ऑब्जेक्ट को, पहली बार करेंगे फर्स्ट एनिमेशन आएगी, मल्टीपल ऐड करने हैं तो यू कैन क्लिक ऑन ऐड बटन. ठीक है, सिमिलरली यू कैन गिव द एग्जिट इफेक्ट, ये ऐड हो गया, एंट्रेंस हो गई, सपोज मुझे ये एंट्रेंस हो गई है, इसके बाद इसको एग्जिट कर दो. ठीक है, तो आई कैन सेलेक्ट इट, ऐड एग्जिट ऑप्शन, न्यू इफेक्ट ऐड कर रही हूं, पहले एम्फेसिस ऐड किया था, अब हमने क्या किया, एग्जिट, आई वांट पिक आउट, क्लिक ऑन ओके. अब ये कब जाना चाहिए, इधर ऑन क्लिक कि मेरी सारी ऑब्जेक्ट्स अपीयर हो गई, क्लिक करूंगी तो एग्जिट कर जाए, या जब बिटमैप वन आए उसके बाद एग्जिट कर जाए, या उसके साथ वो आ रही है इसको एग्जिट करवा दो, साथ भी कर सकते हैं, विद प्रीवियस भी कर सकते हैं, आफ्टर प्रीवियस भी कर सकते हैं, और ऑन क्लिक भी कर सकते हैं, दैट डिपेंड टोटली ऑन योर चॉइस, टोटली ऑन द कंटेंट ऑफ योर स्लाइड्स. ठीक है, क्लिक है, आई वॉन्ट इट, सपोज आफ्टर प्रीवियस ही कर रही होती तो, नाउ स्लाइड शो, ये एंट्रेंस हो गई, ये एम्फेसिस का इफेक्ट आ गया आफ्टर प्रीवियस, आफ्टर दैट ये आ गया, उसके बाद वो एग्जिट हो गया. ठीक है, व्हेन यू आर हैविंग मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स, बहुत ज्यादा क्लटर है,
आपको सारी ऑब्जेक्ट एक ही स्लाइड पर टर्न बाय टर्न दिखानी है, या मुझे पिक्चर्स, चार पिक्चर्स है, मुझे चार पिक्चर्स डिस्प्ले करनी है एक ही स्लाइड पे, और साइज भी ज्यादा छोटा नहीं करना है। तो आई कैन गिव एंट्रेंस इफेक्ट, आई कैन गिव एग्जिट इफेक्ट, एक को एग्जिट दिया दूसरे को एंट्रेंस दे दिया, ठीक है, आई कैन डू दैट ऑल्सो। करके दिखाऊ? ओके, आई एम गोइंग टू इंसर्ट अ न्यू स्लाइड, आई एम इंसर्टिंग पिक्चर्स हियर, इंसर्ट पिक्चर फ्रॉम फाइल, मुझे स्लाइड चेंज नहीं करनी है, मेरे पास लिमिटेशन है, कॉम्पिटिशन है, सपोज मुझे स्लाइड शो बनाना है, प्रेजेंटेशन बनानी है, मुझे फाइव स्लाइड्स में सारे कंटेंट दिखाने हैं, ठीक है, आई वॉन्ट टू डिस्प्ले फोर पिक्चर्स ऑन वन स्लाइड वन बाय वन, तो आई कैन गिव द इफेक्ट। One, insert picture from file. Two, insert picture from file. Three, ठीक है जी, थ्री पिक्चर्स आ गई। ओहो, रिप्लेस हो रही है ये, हमने डीसेलेक्ट नहीं किया था। ओके, आई एम गोइंग टू डीसेलेक्टेड, ठीक है, मैंने डीसेलेक्ट नहीं किया था इसलिए रिप्लेस हो गई पिक्चर फ्रॉम फाइल। ठीक है, यू कैन सेंड इट फॉरवर्ड, ब्रिंग इट फॉरवर्ड और बैकवर्ड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली, बॉर्डर्स दे सकते हो, शेडोज दे सकते हो। ओके, याद करवाओ ना, डीसेलेक्ट नहीं करी आपने फिर से। अगर सेम ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड रहेगा, अगर और न्यू इंसर्ट कर रहे हैं तो वो रिप्लेस कर रहा है उसको, ठीक है, इंसर्ट पिक्चर फ्रॉम फाइल। चलो जी, फोर पिक्चर्स हो गई, ठीक है, नाउ आई एम गोइंग टू गिव द एनिमेशंस टू ऑल द फोर। ओके, सो लेट फर्स्ट गिव एनिमेशन, ऐड, सपोज रिजॉल्विंग। ओके, नाउ आई वांट टू गिव इफेक्ट टू अनदर, मुझे ये सेकंड एंट्री करानी है, क्लिक ऑन ओके, सेकंड, ऐड स्प्लिट, ठीक है, थर्ड थर्ड एड पॉपअप, कुछ भी जो भी इफेक्ट देना है, क्लिक ऑन ओके, थर्ड फोर्थ वन, एड, ओके, नाउ फोर की एंट्रेंस आ गई। अगर मैं इसको स्लाइड शो करूंगी, वन टू थ्री फोर, ठीक है, वो सेलेक्टेड थी इसलिए रिमूव कर दिया मैंने, वन टू थ्री फोर, ठीक है। नाउ आई वांट कि जब सेकंड वाली आए तो फर्स्ट वाली एक्सिट कर जाए। ओके, क्लिक ऑन फर्स्ट, क्लिक ऑन ऐड, क्लिक ऑन एक्सिट, फर्स्ट ऑफ पिक्चर मैंने सेलेक्ट कर ली, add animation, click on exit, scroll out, ठीक है, यहाँ suppose disappear ही कर देते हैं, click on okay, अब ये कब चलना चाहिए, जब second आए, ठीक है, ऊपर आए, यहाँ पे आ गई, अब ये automatically होनी चाहिए with previous, ठीक है,
नाउ थर्ड पिक्चर, सॉरी सेकंड को भी एग्जिट करना है, क्लिक ऑन सेकंड पिक्चर, एड, एग्जिट, स्पीक आउट, क्लिक ऑन ओके. अब ये कब होनी चाहिए? जब थर्ड पिक्चर एंटर हो. ठीक है, आई एम मूविंग इट आफ्टर प्रीवियस. ठीक है, नाउ फोर्थ वन, एड इफेक्ट, सॉरी थर्ड वन, आई वन चला के देखो पहले. वन वो चली गई, थर्ड दैट गोस फोर्थ. सिमिलरली इसको थर्ड को भी एग्जिट इफेक्ट दे. ठीक है, कितना फोर, एड, रिमूव इफेक्ट, एग्जिट इफेक्ट, क्लिक ओके. हाँ, ये कब होना चाहिए? प्रीवियस, फोर्थ वाली एंट्रेंस है ही है. नाउ सी, वन टू थ्री एंड फोर, क्लियर? हाउ वी कैन यूज द एंट्रेंस एंड एग्जिट इफेक्ट, इज इट क्लियर नाउ? ओके, नाउ गिव द ट्रांजिशन, स्लाइड शो, स्लाइड ट्रांजिशन. नाउ द ट्रांजिशन, स्लाइड ट्रांजिशन टास्क पेन इज देयर. You can apply any effect. You can click on any effect to see its preview. You can make the speed slow, fast, or medium. And if you want, you can add the sound also. If you want, sound. ओके, इट डिपेंड्स, अगर ज्यादा डिस्ट्रैक्टेड लगे तो नहीं डालते हैं. यूजुअली वी डोंट यूज द साउंड्स ऑन ट्रांजिशन. ठीक है, ओके, देन ऑन क्लिक, नो, साउंड्स आर यूजुअली यूज्ड टू अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ द ऑडियंस. इट डिपेंड्स, हम किसी पर्टिकुलर एनिमेशन के साथ भी साउंड लगा सकते हैं. किसी एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे अटेंशन डाइवर्ट करवानी है तो वी कैन ऐड द साउंड. बट ओके, नाउ एडवांस स्लाइड, एडवांस स्लाइड, एडवांस स्लाइड ऑन माउस क्लिक और ऑटोमेटिकली. ठीक है, ऑटोमेटिकली आफ्टर हाउ मेनी सेकेंड्स यू कैन गिव इट हियर. ओके, ऑन माउस क्लिक और ऑटोमेटिकली, देन अप्लाई टू ऑल द स्लाइड्स. अगर नहीं क्लिक करेंगे तो इट विल बी अप्लाइड ओनली टू दिस स्लाइड. If you click on apply to all, it will be applied to all the slides. Okay, now if I do the slideshow, first slide. Second slide. Background color same tha na, white tha isliye wo aapko check wala nazar nahi aa. 1 2 3 4. ठीक है, क्लियर है? इज इट क्लियर? Clear? Any doubt till now? In animations or transitions, any doubt? Okay. One last topic. Okay, one last topic. How to insert audios and videos?
how to insert audios and videos for your slideshow. Insert menu. Command देखो क्या है. How to insert audios and videos. Insert menu. Movie and sound option. Underline the command. Movie and sound dialog box will appear. Movie and sound option. You can have the select the movie or video or the sound file. You can insert any video or sound file. Thank you.